गोहला गांव की सबसे प्यारी चीज थी सुबर्णा रेखा नदी, जिसका पानी सोने जैसा चमकता था। कहा जाता था कि इस नदी का पानी सिर्फ शरीर नहीं, दिल भी साफ कर देता है। गांव के बच्चे इसी किनारे खेलकर बड़े होते, बुजुर्ग इसी पानी में भगवान को याद करते और जानवर प्यास नहीं, अपना दुख धोने आते थे। पर एक रात सब बदल गया। नदी अचानक काली पड़ने लगी, मछलियां उल्टी होकर मरने लगी, पानी से जलन और जहर की बदबू उठने लगी। पहली बार गोहला के लोगों ने नदी की रोने की आवाज सुनी, मुझे बचा लो, मैं मर रही हूं। गांव वाले इकट्ठे हुए, जंबू और ज़ॉम्बी भी दौड़े आए। सबकी आंखें सहमी हुई थीं। नदी के बीच से एक विशाल बूढ़ा जख्मी नाग निकला, जिसकी आंखों में सालों का दर्द तैर रहा था। वह फुफकारा नहीं, वह टूटी आवाज में बोला, मैं बुरा नहीं हूं, मैं बस जिंदा रहना चाहता हूं। गांव वाले डर गए, पत्थर उठाए। नाग चिल्लाया, रुको, तुम नहीं जानते, मेरा समंदर का घर इंसानों के जहर से बर्बाद हो गया है, मैं वहां वापस नहीं जा सकता। वह कांपने लगा, जैसे वर्षों से रो रहा हो। ज़ॉम्बी के दिल में दर्द उठा। वो आगे बढ़ा और धीमे से बोला, तुमने नदी को दर्द दिया है, पर हम तुम्हारा दर्द भी समझना चाहते हैं। नाग की आंखों से आंसू नदी में गिरने लगे और पानी और काला हो गया। गांव की दया, प्रेम और आंसुओं की शक्ति। जंबू चिल्लाई, गोहला के लोगों, अगर हम इस नदी से प्यार करते हैं तो इस नाग को भी दर्द से आजाद करना होगा। गांव के लोग रो पड़े। उन्होंने नदी के किनारे हाथ पकड़कर प्रार्थना की, हे नदी मां, इसे शांति दो, इसे घर मिले। बच्चों ने अपने छोटे हाथ जोड़कर कहा, सांप बाबा, हम तुम्हारे दुश्मन नहीं। उनकी प्रार्थना, उनके आंसुर और जंबू ज़ॉम्बी का प्यार धीरे धीरे नदी में सोने की चमक लौटाने लगा। नाग कांपते हुए बोला, मैं इतने साल बस एक घर ढूंढता रहा, पर तुमने मुझे इंसान नहीं, इंसानियत दिखा दी। विदाई, वह दृश्य जिसने पूरे गांव को रुला दिया। ज़ॉम्बी नदी में उतरा, नाग के पास बैठा। उसने अपना सिर नाक पर रखा और बोला, समंदर अब भी तुम्हारा घर है और हम वादा करते हैं हम उसे फिर से जीवित करेंगे। नाग की आवाज टूट गई, मैं फिर कभी वापस आ सकता हूं। जंबू ने धीरे से कहा, जब भी तुम्हारा दिल टूट जाए, गोहला का दरवाजा तुम्हारे लिए खुला रहेगा। नाग रो पड़ा। पहली बार उसके आंसू नदी को जहर नहीं, चिकित्सा दे रहे थे। धीरे धीरे वह नदी में डूबा और समंदर की ओर बहता चला गया। पूरा गांव चुप था, बस पानी की आवाज कह रही थी, प्यार दर्द को भी पानी की तरह साफ कर देता है। नेक्स्ट पार्ट के लिए सब्सक्राइब कर लो, वरना कहानी यहीं छूट जाएगी।